शार्क्स, जब भी कोई कस्टमर नया फ़ोन खरीदता है वो पुराने फ़ोन को एक्सचेंज करता है। हम यही एक्सचेंज दिए हुए फ़ोन बड़े प्लेटफॉर्म लाइक फ्लिपकार्ट, अमेजोन और रिटेल ब्रांड स्टोर से प्रोक्योर करते हैं। हमारा इन हाउस डायग्नोस्टिक ऐप है जो हर एक फ़ोन को 47 पैरामीटर्स पे चेक करता है। उसी रिपोर्ट के आधार पे हम हर एक फ़ोन को रिफर्बिश करते हैं और उसको नए जैसा बनाते हैं। हम अब तक 15 लाख से भी ज़्यादा डिवाइसेस बेच चुके हैं। कंज्यूमर डिमांड को देखते हुए हमने हाल ही में अपना ऑनलाइन प्लेटफॉर्म refitglobal.com भी लॉन्च करा है। और सिर्फ इतना ही नहीं, हमारा ऑफलाइन मॉडल एक जीरो डेड स्टॉक मॉडल पे बेस्ड है। शार्क रिफर्बिश मार्केट हाईली अनऑर्गेनाइज्ड मार्केट है। यहाँ पर गिने चुने ही ब्रांडेड प्लेयर्स हैं। हमारा विजन है कि हम रिफर्बिश मार्केट में वन स्टॉप डेस्टिनेशन बने कंज्यूमर के लिए फॉर एवरी रिफर्बिश प्रोडक्ट। और इसी के लिए हमारी आस्क है 2 करोड़ इन एक्सचेंज ऑफ 0.5% ऑफ आगे।